हेलो एवरीवन। तो आज मूड हो गया मेरा खाने का चिकन शवरमा। तो मैं गया शवरमा जी पे और मैंने लिया ये ओपन शवरमा प्लेटर, वो भी व्हीट रोटी के साथ। जो कि पिज़्ज़ा बेस होता है वो मैंने उसको बोला आटे का चाहिए। और मैंने ली एक बाइट ब्रेड के साथ, पीटा ब्रेड के साथ चिकन, और इतना मज़ा आया मुझे खा के। अगर आप भी एक चिकन